Yes. So we have done till now, we have come to the critical appraisal of all the policies which were taken with regard to agriculture, with regard to industries, with regard to foreign trade. We have studied all this. Then yesterday we have come up to the last segment of the chapter, critical appraisal. Now, beta, in your book, all the points have been given in same way, means all points have been given together. But I request you not to write those points in a sequence. Firstly, we should understand the critical appraisal ka meaning hai. Some points we have to see what were the positive impacts, positive benefits kya hue, and then we have to understand what were the negative impacts. So critical appraisal includes both things. Hamesha positive nahi hota hai, hamesha negative nahi hota hai. So aapne thoda sa usko divide kar lena, because in your book all points have been given to you. So now I am speaking, you can mark that, you can understand that positive impacts kya hue during all these planning years from 1950 to 90. First impact was ki, especially with regard to industry. So share of industrial sector in our gross domestic product, that has increased. Itna increase hua, it was hardly 11.8% in 1950-51 mein, and now it has increased up to 24.6%. Okay, takriban hum keh sakte hain, approximately kar le, pehle tha 12%, ab ho gaya badke 24 ya 25% kehna. So that shows ki within those 40 years, we are not talking about the present time. 2021 ki baat nahi ho rahi hai. We have to critically analyze only the time period of those 40 years, 50 se leke 90 ke beech mein. So there was growth of industrial sector. Then there was growth of this small scale industries. Many efforts were made for promoting that. Then there was diversification of industrial sector. Matlab now, during those 40 years, our industries could be able to produce a variety of products. Variety of products ka matlab different ranges of the products. Consumer goods hain, to kai sare designs ki consumer goods hain. Koi aur machines hain, to kai type ki machines hain. Koi aur manufactured items hain, to kai sare designs ki, kai sare utilities ki, matlab variety was there. Ek nahi hai ki bhi ek hi design ki cheez ho, aisa kuch nahi. If I give you one example, you all might be having pens in your hands. तो अब सबके आप मान लो 34 स्टूडेंट्स आर देयर, 33 स्टूडेंट्स आर देयर, सभी के पास डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन के पेन होंगे. तो इसका मतलब ये क्या है, दिस इज डाइवर्सिफिकेशन ऑफ विच प्रोडक्ट, पेन की. पेंसिल है तो अलग अलग डिजाइन की पेंसिल है, कोई रजिस्टर है, कोई शूज है, अलग अलग डिजाइन के हैं. दैट मीन्स व्हेन वी हैव डिफरेंट डिजाइन, डिफरेंट शेप्स, डिफरेंट कलर्स, अलग तरीके से बनाते हैं उसी चीज को, दैट इज कॉल्ड डाइवर्सिफिकेशन. तो ड्यूरिंग दीज 40 ईयर्स अवर इंडस्ट्रीज वर एबल टू bring a variety of products, manufacturing variety of products. Okay, then there was this protection was given to our industries from foreign competition. How was that protection given? By imposing tariffs and quota system. Imports ke upar tax laga diye gaye taki bahar se aane wala samaan yahan pe expensive ho jaye, so that the Indian people should feel compelled to buy the products of Indian manufacturers only. ठीक है, बाहर का महंगा लगेगा तो अपने यहाँ का ही बना हुआ यूज करेंगे ऑब्वियसली, तो अपने जो प्रोड्यूसर्स है उनका सामान सेल होगा, इसका मतलब उनको इनकरेजमेंट होगी. सेकेंडली बाय फिक्सिंग द क्वांटिटीज, क्वांटिटी होता है कोटा फिक्स कर देना, पे इतना ही सामान कैन बी इम्पोर्टेड, तो उससे बियॉन्ड ज्यादा चीजें मंगवाई नहीं जा सकती थी. तो अगेन व्हाट वाज द कंसीक्वेंस, कि भाई इंडियन पीपल दे वर नॉट हैविंग ऑप्शन, दे वर नॉट हैविंग चॉइस टू बाय फॉरेन मेड गुड्स, एंड देन दे फेल्ट, अब जब देयर इज नो चॉइस, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए फगवाड़ा में देर इज ओनली वन स्कूल, ठीक है, एंड ऑल चिल्ड्रन वॉन्ट टू स्टडी, तो अब कोई और स्कूल नहीं है, तो आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, यू हैव टू कम टू दैट वेरी स्कूल, बिकॉज देर इज नो अदर ऑल्टरनेटिव अवेलेबल. तो सेम वे व्हेन फॉरेन मेड गुड्स वर नॉट मेड अवेलेबल बाय द गवर्नमेंट इंटेंशनली, दैट मीन्स दैट टाइप ऑफ सिचुएशन प्रोवाइडेड प्रोटेक्शन टू इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट, देयर थिंग्स गॉट सोल्ड इन द मार्केट्स, इंडियन पीपल वर compelled to buy those things only. So in this manner protection was given. The क्यों दिया गया, क्योंकि Indian industrialists या Indian industries were in their infant stage. Britishers did not leave us with a very developed economy, very industrially developed economy. That was not the situation. So our industries were in a very infant stage. छोटी, जैसे छोटा बच्चा होता है तो ऐसी stage में थी, they were not able to compete. So for that reason they were provided protection. These 3-4 points we can give in positive manner. Then what were the negative impacts of all this policies adopted by government?
कुछ ना कुछ नेगेटिव भी हुआ होगा. नाउ वी हैव टू अंडरस्टैंड दोस. व्हाट वाज दैट? फर्स्ट इज इनएफिशिएंट पब्लिक मोनोपोलीज. तो व्हेन दिस ओवर प्रोटेक्शन वाज गिवन, व्हेन यू हैव रेड अबाउट इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन, तो इन दैट वी हैव सीन मोर डोमिनेंस वाज गिवन टू पब्लिक सेक्टर, मोर कंट्रोल वाज गिवन इन द हैंड्स ऑफ पब्लिक सेक्टर. तो व्हाट वाज द रिजल्ट? कि उसका रिजल्ट ये हुआ कि जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस थी या पब्लिक सेक्टर की जो कंपनीज थी, यूनिट्स थे, वो बन गए एक तरह से पब्लिक मोनोपोली. नाउ यू नो द मीनिंग ऑफ मोनोपोली. मोनोपोली होता है सिंगल सेलर, है ना. तो ऐसे ही गवर्नमेंट के कंट्रोल में होने वाली जो कंपनीज थी या बनने वाली कंपनीज थी, दे टुक द पोजीशन ऑफ मोनोपोली, भी जो चाहे वैसा ही करे. तो उसका रिजल्ट क्या हुआ कि जो प्राइवेट सेक्टर के लोग थे, हु कुड बी एबल टू प्रोड्यूस दोज थिंग्स, दे वर नॉट गिवन द अपॉर्चुनिटी. जब वेन इंटेंशनली गवर्नमेंट केप्ट द कंट्रोल इन इट्स ओन हैंड्स, दैट मीन्स प्राइवेट सेक्टर पीपल वर नॉट गिवन द अपॉर्चुनिटी, दे वर नॉट प्रोवाइडेड द चांस टू प्रोड्यूस समथिंग. मौका ही नहीं दिया उनको बनाने का. जैसे हम बोलते हैं ना, किसी की काबिलियत चेक करनी है तो पहले दैट पर्सन शुड बी गिवन सम अपॉर्चुनिटी. तो जब अपॉर्चुनिटी ही नहीं दी, तो प्राइवेट सेक्टर के प्रोड्यूसर्स भी बढ़िया चीजें बना सकते हैं कि नहीं बना सकते, इसका पता ही नहीं लगा या उनको चांस ही नहीं दिया गया. तो दिस वॉज द रिजल्ट ऑफ द पॉलिसीज ऑफ द गवर्नमेंट. तो पब्लिक सेक्टर की जो एंटरप्राइजेस थी, दे टुक द पोजीशन ऑफ मोनोपोली लाइक सिचुएशन. ठीक. नेक्स्ट वाज लैक ऑफ मॉडर्नाइजेशन. तो व्हेन जब ये पब्लिक सेक्टर के कंट्रोल में था, तो दे वर नॉट हैविंग. नाउ यू सी केयरफुली, इफ यू हैव योर ओन बिजनेस, यू आर द ओनर, है ना. और सेकेंडली, यू वर्क समवेयर एल्स, किसी गवर्नमेंट ऑफिस में आप काम करें, तो यू कंपेयर बोथ द सिचुएशंस. When you are acting as a businessman, तो आपकी intention होगी how to promote my work, how to get more profit. This is just general human mentality, human psychology. अपना काम है तो everybody wants to do in the best possible manner. तो जब दूसरे का काम है, job है, government job है, तो at that time people felt secured कि उनको कोई निकाल नहीं सकते, काम करें या ना करें. There was lack of, we can say, accountability, lack of responsibility. जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे, तो दे डिड नॉट पे मच अटेंशन टू द मॉडर्नाइजेशन ऑफ द इंडस्ट्रीज. बस ऐसे ही सोच के कोई बात नहीं चलता है, ऐसे चलने दो, कोई बात नहीं. दे वर नॉट हैविंग दैट आइडिया ऑफ इनोवेशन, बिकॉज दैट वाज नॉट देयर पर्सनल वर्क, दैट वाज द गवर्नमेंट वर्क. सो हाउ टू मॉडर्नाइज द इंडस्ट्रीज, हाउ टू मॉडर्नाइज या हाउ टू प्रमोट द इनोवेशन, नए तरीके से कैसे काम करें, दिस टाइप ऑफ एटीट्यूड वाज मिसिंग इन द गवर्नमेंट एम्प्लॉयज. तो उसका रिजल्ट क्या हुआ? मेनी पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, दे वेंट इनटू लॉसेस. घाटा होना स्टार्ट हो गया उनको, क्योंकि जब ध्यान ही नहीं करना है. तो इन द ड्यू टू द लैक ऑफ मॉडर्नाइजेशन, द स्पीड ऑफ प्रोडक्शन, द पेस ऑफ प्रोडक्शन, दैट आल्सो वेंट वेरी स्लो. ये नुकसान हुआ. नेक्स्ट है कि पब्लिक सेक्टर के हाथ में, ये रेपिटेशन हो रही है, देयर वॉज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर. क्योंकि डोमिनेंस वाज ऑफ पब्लिक सेक्टर, तो ऑब्वियसली कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर, किस चीज की पावर? टू प्रोड्यूस, प्रोडक्शन की पावर, दैट वाज टोटली इन द हैंड्स ऑफ द गवर्नमेंट सेक्टर. तो उसका रिजल्ट क्या था कि इससे प्राइवेट सेक्टर फेल्ट वेरी डिस्करेज्ड. उसको कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, उसको कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है, उसको मौका नहीं मिल रहा है. तो प्राइवेट सेक्टर एंटरप्रेन्योर्स, दे फेल्ट वेरी डिस्करेज्ड, दे फेल्ट वेरी डिसहार्टेंड, बिकॉज अपॉर्चुनिटीज वर मिसिंग फॉर देम. फिर उसके बाद एक और जो नेगेटिव इम्पैक्ट हुआ, दैट वाज ऑफ दिस मिसयूज ऑफ लाइसेंसिंग पॉलिसीज. तो उसका क्या रीजन था कि जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे, हु वर इन्वॉल्व्ड इन प्रोवाइडिंग दिस लाइसेंस टू द एंटरप्रेन्योर्स, दे मिसयूज्ड दैट पोजीशन, एंड इट लेड टू करप्ट प्रैक्टिसेस, यूज ऑफ करप्ट प्रैक्टिसेस. पैसे लेके किसी को लाइसेंस देना या ब्राइब लेके लाइसेंस प्रोवाइड करना, इस तरह की मैनिपुलेशन. क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉय के साइन होंगे गवर्नमेंट ऑफिशियल के, तो ही आगे काम बनेगा. तो इंडस्ट्रियलिस्ट ने इस तरह की भी प्रैक्टिसेस, दे स्टार्टेड टू ब्राइब द गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, टू मतलब दे स्टार्टेड मेकिंग यूज ऑफ करप्ट प्रैक्टिसेस, बोथ वेज, लेने वाला भी और देने वाला भी. तो ऑल दीज सिचुएशंस, दे लेड टू रेड टेपिज्म, नेपोटिज्म, करप्शन, ब्राइबरी, दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स केम, स्पेशली विद रिगार्ड टू लाइसेंसिंग पॉलिसी. फिर जो इंडस्ट्रियलिस्ट होते थे, बस उनको यही होता था कि लाइसेंस ले लो, किसी भी तरीके से ले लो, प्रोडक्शन को कैसे बढ़िया करना है, हाउ टू मॉडर्नाइज देयर वर्क और हाउ टू प्रमोट देयर प्रोडक्शन, उस बात की तरफ ध्यान कम था. बस इस बात की तरफ ध्यान ज्यादा था कि लाइसेंस कैसे ऑब्टेन करें, बाय हुक और क्रूक. एंड नेक्स्ट वाज दिस नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ प्रोटेक्शन फ्रॉम फॉरेन कॉम्पिटिशन. तो हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, व्हेन दे वर ओवर प्रोटेक्टेड फ्रॉम फॉरेन कॉम्पिटिशन बाय यूजिंग द पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट्स, पॉलिसी ऑफ इनवर्ड लुकिंग ट्रेड पॉलिसी, या बाय प्रोटेक्शन ऑफ टैरिफ एंड कोटास,
तो उस तरह की सिचुएशन में इंडियन प्रोड्यूसर्स जो प्राइवेट सेक्टर में भी थे, दे डिड नॉट फील द नीड टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ देयर प्रोडक्ट्स, क्योंकि जब पता है कि कॉम्पिटिशन है ही नहीं है, हमारी ही चीज़ें बिकनी है, तो वट एवर टाइप ऑफ क्वालिटी इज देयर, दे डिड नॉट पे मच अटेंशन. कोई भी आप ध्यान करेंगे, कोई भी जो बिजनेसमैन होता है वो अपनी चीज़ में वेन डज ही ब्रिंग द इम्प्रूवमेंट इन क्वालिटी, वेन ही फेसिस कॉम्पिटिशन, है ना. जैसे आप देखो आपकी, इफ देयर इज ओनली वन स्टूडेंट तो दैट स्टूडेंट विल नॉट फेस एनी कॉम्पिटिशन. वो फर्स्ट आए, सेकेंड आए, वो वही है सारा कुछ, और कोई है ही नहीं है. बट तो उसको हार्डवर्क करने का भी इतना इंटरेस्ट नहीं होगा, क्योंकि ही इज द ओनली वन एंड ही इज बींग प्रोटेक्टेड कि और किसी बच्चे को एडमिशन ही नहीं दिया जा रहा है. मान लीजिए दिस टाइप ऑफ सिचुएशन इज देयर, तो दैट सिंगल स्टूडेंट इन ए क्लास, ही विल नॉट हैव एनी एनकरेजमेंट, ही विल नॉट हैव एनी कॉम्पिटिशन टू फेस, और वो जैसे चल रहा है ऐसे ही चलता रहे, दिस टाइप ऑफ मेंटेलिटी विल बी देयर. बट ऑन द अदर साइड, इफ न्यू स्टूडेंट्स आर बींग एडमिटेड, देन वट विल हैपन, नाउ देयर विल बी कॉम्पिटिशन. Now that previous old student, he has to work hard if he wants to maintain his first position या second position जो भी है, he wants to maintain a good position, top position. ठीक है जी, there is some connection problem with it, that is why interruption is there. So anyhow, so all these points we can categorize into negative impacts of this policy of the government which was used between 1950 to 90. ठीक है जी, so with this our chapter comes to an end. Yes, now I am going to start your macroeconomic side. So please open that book. Chapter first, circular flow of income. This lesson is to be started, and now you have to be very alert because macro section is comparatively difficult. So don't be casual. So thoroughly we have to do this, and you are supposed to study very carefully. Okay? Now, circular flow of income. Before coming to the main term, before coming to this understanding the meaning of this circular flow, we need to understand something different. What is that? Now you can see, I hope this is visible to you. You can note down in your notebook also. There are four sectors. First, household sector. इन एनी इकोनमी यू कैन सी फ्रॉम द बोर्ड, पहले हमने इनकम मीनिंग समझना है, देन वी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द चैप्टर. सो इन एनी इकोनमी देयर आर फोर सेक्टर्स. फोर सेक्टर्स कौन से हैं? फर्स्ट इज हाउस होल्ड सेक्टर. ठीक है, नाउ वट इज हाउस होल्ड सेक्टर? हाउस होल्ड सेक्टर का मतलब होता है दैट सेक्टर विच प्रोवाइड्स इट्स फैक्टर सर्विसेज टू अदर्स. दैट सेक्टर विच प्रोवाइड्स इट्स फैक्टर सर्विसेज टू अदर्स. नाउ फैक्टर सर्विसेज क्या होती हैं? यू हैव रेड इन 11th क्लास ऑल्सो. फोर बेसिक और प्राइमरी फैक्टर्स आर देयर. विच आर दोज फैक्टर्स? दोज आर लैंड, लेबर, कैपिटल एंड ऑर्गेनाइजर. ठीक है, ये चार फैक्टर होते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल, ऑर्गेनाइजर. जस्ट लर्न देम, क्रैम दीज फोर सेक्टर्स. अब ये चारों सेक्टर्स में जो लोग होते हैं, दे प्रोवाइड देयर सर्विसेज टू अदर्स. लाइक फॉर एग्जाम्पल, यूर टीचर्स, I am there, me or other teachers. What are we people doing? We are providing our services to school authority. ठीक है, अच्छा, now think carefully, are we providing these services for free? No, we get salary in lieu of our services. तो same way, कोई भी आदमी जब वो काम करता है तो in return of his work, he expects some money income. कुछ पैसे चाहता है, he wants some compensation for what? For the services which he has rendered. कोई भी काम करते हैं तो बदले में we expect, we want some income from the person to whom we are providing our services. ठीक है, तो household sector जो है, this sector does the same thing. Labor from this sector, people from this sector, they provide their services to others. तो जितने भी लोग होते हैं, दे कम अंडर हाउस होल्ड सेक्टर, दे प्रोवाइड देयर सर्विसेज टू अदर्स. जैसे आपके पेरेंट्स हैं, दे आर वर्किंग समवेयर, कोई जॉब कर रहे हैं, कोई बिजनेस कर रहे हैं, कुछ भी है, बट दे आर डूइंग वर्क.
तो जो भी काम करने वाले लोग हैं दे कम अंडर दिस हाउस होल्ड सेक्टर, बट डू दे गेट फॉर देयर सर्विसेज, जो भी काम करते हैं दे गेट सम इनकम, चाहे उसको वेज कह दें, चाहे उसको हम इनकम कह दें, सैलरी कह दें, कुछ भी नाम दे सकते हैं, ठीक। सो हाउस होल्ड सेक्टर मीन्स दैट सेक्टर विच प्रोवाइड्स इट्स फैक्टर सर्विसेज टू रेस्ट ऑफ द सेक्टर्स, बाकी सबको अपनी सर्विसेज देता है। इन रिटर्न ऑफ द सर्विसेज दिस सेक्टर रिसीव्स सम इनकम, रिसीव्स सम वेजेस, कुछ ना कुछ इसको मिलता है, एंड देन विद द हेल्प ऑफ दैट मनी व्हाट इज डन, वी हाउस होल्ड सेक्टर पीपल वी स्पेंड दैट मनी ऑन द परचेज ऑफ डिफरेंट गुड्स एंड सर्विसेज फ्रॉम द मार्केट। जैसे आपके पेरेंट्स को मुझे सैलरी मिलती है तो हम क्या करते हैं उसके बाद में, आफ्टर रिसीविंग द सैलरी क्यों मिली थी, क्योंकि हमने काम किया था, ठीक है। बिना काम के इनकम नहीं होगी, बिना काम के देयर विल बी नो वेजेस, नो इनकम, नो सैलरी, तो फॉर दैट वी हैव टू वर्क। आफ्टर गेटिंग द वेजेस और सैलरी, देयर इज लॉट ऑफ फूड ऑन दिस कनेक्शन प्रॉब्लम, एनी हाउ कमिंग टू द पॉइंट, तो आफ्टर गेटिंग अवर इनकम दैट वेज या सैलरी, फिर हम क्या करते हैं, वी स्पेंड दैट मनी किसके ऊपर स्पेंड करते हैं, ऑन द परचेज ऑफ दोज गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट, ठीक है, जो मार्केट में सामान है उसको खरीदने के ऊपर हम वो पैसे खर्च करते हैं, ठीक। दिस इज अबाउट हाउस होल्ड सेक्टर। सेकेंड सेक्टर इज फर्म्स सेक्टर, यू कैन नोट डाउन, फर्म्स सेक्टर से अदर नेम है प्रोड्यूसर सेक्टर। तो व्हाट इज द वर्क ऑफ दिस प्रोड्यूसर सेक्टर या फर्म सेक्टर, दे प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज, दे मैन्युफैक्चर गुड्स एंड सर्विसेज, दे मेक गुड्स एंड सर्विसेज, किसकी हेल्प से, विद द हेल्प ऑफ फैक्टर सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय पीपल ऑफ हाउस होल्ड सेक्टर। ये अपनी सेवा देते हैं, अपना काम देते हैं, और जो प्रोड्यूसर्स होते हैं या फर्म्स होती हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं, वो इनकी सर्विसेज को यूज करके ये कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करते हैं, कुछ ना कुछ मैन्युफैक्चर करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है। तो फर्म्स सेक्टर मीन्स प्रोड्यूसर सेक्टर, प्रोड्यूसर सेक्टर मीन्स दोज पीपल हु प्रोड्यूस समथिंग विद द हेल्प ऑफ फैक्टर सर्विसेज। ओके, देन थर्ड सेक्टर इज गवर्नमेंट सेक्टर, ठीक है। नाउ गवर्नमेंट सेक्टर का मीनिंग क्या होता है, गवर्नमेंट मीन्स जनरल गवर्नमेंट विच एडमिनिस्टर्स द कंट्री, विच मेंटेन्स पीस लॉ एंड ऑर्डर इन द कंट्री, मतलब जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, एज वेल एज गवर्नमेंट जो है इट वर्क्स फॉर द वेलफेयर ऑफ इट्स पीपल, एंड समटाइम्स गवर्नमेंट एक्ट्स एज ए प्रोड्यूसर ऑल्सो। When we talk about public sector enterprises, so at that time, what is the meaning of that? कि जो government है, it is playing the role of a businessman. Public sector. कि जो government है, it plays double role. On one side, it plays the role of a general administrator who takes care of the welfare of the people of the country. And secondly, it also plays, many times plays the role of a producer also. How? In the form of public sector enterprises. अपने control में रख के जो काम करते हैं, in that way, it is playing the role of a producer also. ठीक है? And then last one is foreign sector. Foreign sector का ही one other name is there. You can write down rest of the world sector. ठीक है? Foreign sector or rest of the world. Now, what is this? Other than India, rest all countries of the world. Okay, India ko chhod ke rest all countries of the world. They are foreign sector for us. Okay, India ko chhod ke because this is our own country. Ye foreign nahi ho sakta hai. So, leaving India aside, rest all countries, whether it is Bhutan, Sri Lanka, America, Japan, or any other country, they all come under foreign sector. तो उसी का ही अदर नेम इज रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। रेस्ट मीन्स भी अदर देन इंडिया, ठीक। तो फॉरेन सेक्टर का भी क्या इंपॉर्टेंस होता है, व्हाट इज द रोल ऑफ दिस फॉरेन सेक्टर इन एनी इकोनॉमी, बिकॉज इन द प्रेजेंट टाइम ऑल कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, ऑल इकोनॉमीज ऑफ द वर्ल्ड, दे आर ओपन इकोनॉमीज। ओपन इकोनॉमी का मतलब ऑलमोस्ट ऑल कंट्रीज दे हैव एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट रिलेशंस विद अदर्स। कोई ऐसा कंट्री नहीं है जो ना किसी को एक्सपोर्ट करता है या ना किसी को इंपोर्ट करता है। इट इज नॉट लाइक दैट। ऑलमोस्ट ऑल कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड दे एक्सपोर्ट थिंग्स एंड दे एज वेल एज दे इंपोर्ट थिंग्स ऑल्सो। तो वेन एवर वी मेंटेन दिस टाइप ऑफ रिलेशन, तो विद हुम वी विल मेंटेन दिस टाइप ऑफ रिलेशन, विल बी मेंटेन विद फॉरन सेक्टर, फॉरन कंट्रीज। तो दैट इज वाई फॉरन सेक्टर ऑल्सो प्लेज इंपॉर्टेंट रोल। ठीक, सो दीज वर द फोर सेक्टर्स। नाउ अदर देन दीज फोर, एक और है हेल्पिंग सेक्टर।
हेल्पिंग इस करके कहते हैं बिकॉज दैट इज ए दैट सेक्टर प्रोवाइड्स द टाइप ऑफ फैसिलिटेटिंग सर्विसेज. यू कैन राइट डाउन बिलो दिस दैट इज फाइनेंशियल सेक्टर. ठीक है, फाइनेंशियल सेक्टर और द सेम इज कॉल्ड कैपिटल सेक्टर या कैपिटल मार्केट या मनी मार्केट, बट जनरली पॉपुलरली दैट इज नोन एज फाइनेंशियल सेक्टर. नाउ व्हाट इज इंक्लूडेड इन दैट फाइनेंशियल सेक्टर? फाइनेंशियल सेक्टर में आ जाते हैं ऑल द बैंक्स, ऑल द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, जहाँ पर हम लोग अपनी सेविंग्स डिपॉजिट करवाते हैं, लोन्स लेते हैं. तो जो भी सेक्टर ये काम प्रोवाइड करता है. ठीक है, तो बिजनेसमैन स्पेशली दे आर इन नीड ऑफ मनी बिकॉज इन द वर्क दे नीड लॉट ऑफ फाइनेंस, लॉट ऑफ मनी इज रिक्वायर्ड बाय देम, कैपिटल चाहिए. तो दे मेक एक्सटेंसिव यूज ऑफ दिस फाइनेंशियल सेक्टर. एंड वी पीपल एज हाउस होल्ड, हाउ डू वी मेक यूज ऑफ फाइनेंशियल सेक्टर? वी जनरल पीपल, वी डिपॉजिट अवर सेविंग्स इन द बैंक्स. कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो तो हमारे लिए उस तरह से हेल्प करता है. तो फाइनेंशियल सेक्टर प्रोवाइड्स फैसिलिटेटिंग सर्विसेज टू रन द वर्क ऑफ रेस्ट ऑफ द फोर सेक्टर्स इन ए स्मूथ वे, इन ए फ्लेक्सीबल वे, इन ऑर्डर टू प्रोवाइड देम हेल्प. जो फाइनेंशियल सेक्टर है इट प्रोवाइड्स इट्स सर्विसेज. ठीक है, दिस वॉज द बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ द चैप्टर. Because in the beginning of the lesson, this is not given, but you need to understand this. Okay? Now coming to the main topic, which is the name of the chapter, circular flow of income. Now, what is the meaning of this? You all are requested to draw the diagram, which I am going to make here. You to draw this diagram in your notebook. Circular flow means that flow of income which is related with the production, which is related with the continuous flow of production, income and expenditure. I repeat the line. Circular flow means that continuous flow of that continuous flow which leads to production, then leads to income, and then leads to expenditure. There is one other name for expenditure. This is also known as disposition. You can note down disposition, D-I-S. D-I-S, again position. Disposition, that means expenditure. So circular flow ka matlab hai, ek aisa cycle. You can see, circle ka matlab, it doesn't have any beginning. And we cannot come to know about any ending. सर्कल का मीनिंग ये होता है ना, पता नहीं चलता है कि कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, कहाँ फिनिश हो रहा है. वी नेवर कम टू नो. सो दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड सर्कुलर, बिकॉज इट हैज नो बिगनिंग, नो एंड. फ्रॉम टाइम्स इन मेमोरियल ये ऐसे ही चलता आ रहा है. जब से इकोनॉमी है, जब से लोगों का आपस में ट्रांजेक्शन स्टार्ट हुए हैं, तब से ये चीजें चली आ रही हैं. इट्स नॉट दैट कि दीज आर न्यू थिंग्स और हैपनिंग प्रेजेंटली ओनली, नॉट लाइक दैट. जब से लोग हैं सोसाइटी में रह रहे हैं, दे आर बाइंग, सेलिंग, वर्क कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं, ये ऐसे ही चलता आ रहा है. ठीक है, so that is why it is a continuous cycle of production, income and expenditure. ab production matlab production of kiski? Production of goods and services, and with the help of what? With the help of land, labor, capital and organizer. These four factors are required to produce something. Aur kya produce karte hain? Koi aisi cheez which is having some utility, which has some value, which has some importance. Jis bhi cheez ki hamare liye importance hoti hai, whenever that thing is made or manufactured, that process is known as production. Theek, acha ab jab production karte hain to, as I said, ki factors, services are used, land, labor, capital, organizer ki. To when those people work, those factors, services, those factors provide their services, then in return of their services they receive income. जो फैक्ट्री इनकम्स, लैंड की इनकम, रेंट में आपने किया हुआ इनकम, रेंट, लेबर की इनकम, वेजेस, कैपिटल की इनकम, इंटरेस्ट एंड ऑर्गेनाइजर की इनकम, प्रॉफिट. सारे फैक्टर्स को एज अ रिवार्ड ऑफ देयर सर्विसेज दे रिसीव रेंट, वेज, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट. इफ यू वॉन्ट टू राइट हियर इन ब्रैकेट यू कैन राइट, इन शॉर्ट फॉर्म आई एम राइटिंग रेंट, वेज, इंटरेस्ट, प्रॉफिट. ये चारों जो है, दीज फोर, दे आर नोन एज इनकम.
किसकी इनकम, फैक्टर इनकम, ठीक है। तो ये हो गई सेकेंड फेज, भी पहले काम करके कुछ बनाया, कोई चीज प्रोड्यूस की, जो काम किया उसके बदले में कुछ इनकम रिसीव की, कुछ मनी रिसीव किया इन द फॉर्म ऑफ रेंट, वेज, इंटरेस्ट, प्रॉफिट। अब जब ये फैक्टर्स को इनकम मिल गई, नाउ दे विल नॉट रिटेन दैट मनी इन देयर होम्स। जैसे हम काम करके इनकम मिलती है तो उसको पर्स में परमानेंटली बंद करके तो नहीं रख, अलमीरा में रख ले कि पैसे खर्च नहीं है। नो, इट्स नॉट लाइक दैट। वी पीपल, वी फैक्टर्स, वी स्पेंड दैट इनकम, किसके ऊपर खर्च करते हैं, वी ऑल गो टू मार्केट्स और जाके वहां पर जो भी हमें सामान चाहिए वी बाय दोस थिंग्स। इसका मतलब दैट प्रोसेस, दैट एक्ट ऑफ स्पेंडिंग मनी, कौन सा मनी, विच वॉज रिसीव्ड एज इनकम, सो दैट एक्ट ऑफ स्पेंडिंग मनी दैट इज कॉल्ड एक्सपेंडिचर, ठीक है। एक्सपेंडिचर किसके ऊपर, किन चीजों के ऊपर, अब अगेन इट इज रिलेटेड हियर, एक्सपेंडिचर इज मेड ऑन ऑल दोस गुड्स एंड सर्विसेज विच वर अर्लियर प्रोड्यूस्ड देन यू गो टू मार्केट। सीधा सीधा देखो, जब आप मार्केट जाते हो यू स्पेंड, इसके ऊपर आपने पैसे खर्च किए, उन चीजों के ऊपर जो ऑलरेडी मार्केट में प्रोड्यूस होके तैयार हैं, जिनको सेल करने के लिए शॉपकीपर ने सामने रखा हुआ है, यू स्पेंड योर मनी ऑन दैट ओनली। उस समय तो नहीं कहते कि अब हमने वी हैव टू स्पेंड मनी और कुछ फ्रेश चीजें बनानी है, नो, गुड्स आर ऑलरेडी प्रोड्यूस्ड, दे आर अवेलेबल इन द मार्केट, सो दैट मीन्स एक्सपेंडिचर इज रिलेटेड विद द प्रोडक्शन। तो ये इस करके दिस हैज बीन ब्रॉट हियर, सो ऑल दीज थिंग्स आर कोरिलेटेड। पहले होती है प्रोडक्शन, उसके रिजल्ट के तौर पे होती है लोगों को इनकम, फिर वही इनकम खर्च कर दी जाती है, कॉल्ड एज एक्सपेंडिचर और डिस्पोजिशन। ऑन व्हाट दैट मनी इज स्पेंट, ऑन द थिंग्स विच वर अर्लियर प्रोड्यूस्ड। Now question may come to the mind of question may come to your mind ki ma'am, some people they do saving also, we don't spend whole of our income, jo sare paise mile sara kharch to nahi kar dete, obviously kharch nahi karte, but that we will do later, ki jo hum saving karte hain wo kahan par jati hai, kaise adjust hoti hai, that we will do later, abhi ke liye humne kehna hai ki people spend money on the production made. Where does that saving go? That will also be told. But right now we have to remain confined to this part only. Am I clear? I hope it is. This is clear. So this is the definition. So there are three phases. Okay? There are three phases. कौन कौन सी phases हैं? First phase of production, जिसमें manufacturing की जाती है, कुछ बनाया जाता है. Second phase is of income, that is generation of income. You can see in the book generation of income. And third phase is phase of expenditure. Right, there are three phases: phase of production, phase of expenditure, phase of income, then phase of expenditure. So you have to remember these three names. So up to this part I have done now.